पेनफुल है तो गाइस मैं अपना एक्सपीरियंस बताता हूँ। जो वो टॉवल वाला क्रैक था ना, मतलब उसे टॉवल गले में डाल के खींचा, तो यार वो बड़ा खतरनाक लगता है मुझे। और जो नेक का किया ना उन्होंने, ऐसे नेक को टेढ़ा करके जोर से दबाया, उसमें मेरे को क्रैक फील हुआ यार, पूरी स्पाइन का फील हुआ। गाइस स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। जैसे कि आप लोगों को पता लग ही चुका है, ये एक बोन एडजस्टमेंट की वीडियो होने वाली है। तो आज की वीडियो में मैं करवाने वाला हूँ अपनी कायरो एडजस्टमेंट, और देखते हैं कि इसका रिजल्ट कैसा मिलता है। और उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो देखने में अच्छी लगेगी। अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। और अब चलते हैं और अपनी बोन को एडजस्ट मैं कायरो में चार्जेस भी होते हैं ज़्यादा, जैसे 1800 का सेशन होता है। जी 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 वो एक ही बार होता है, बार बार नहीं होता। जी जी। उसमें मैंने आपको बताया इसका एक ही फंक्शन होता है, इलेक्ट्रिकल ब्लॉकेज को ओपन कर, अच्छा। है ना। हाँ हाँ। जैसे हमने जॉइंट को हमने एक किसी पर्टिकुलर उसमें स्लैब में डाला और उसको हमने निकाला, तो क्या होगा कि अगर इलेक्ट्रिकल फ्लो में ब्लॉकेज होगी, ओपन होगा, वो मसल्स में सप्लाई देना शुरू ठीक हो जाएगा, है ना। हाँ हाँ। बट अगर वो ब्लॉकेज का फ्लो का इशू नहीं होगा, तो उसको दूसरी अप्रोच से भी करना पड़ेगा। जी जी। वो हो सकता है मसल वेस्ट हो रहा हो, मसल रिहैब करानी पड़ेगी डेली बेसिस पे, उसको स्ट्रेंथनिंग करानी, एक्सरसाइज करानी पड़ेगी। अच्छा अच्छा। हर एक चीज़ की एक अलग अलग फंक्शनिंग है ना। जी। तो सारी चीज़ें कायरो से होती हैं ऐसा नहीं होता, हाँ हाँ ठीक है। बिल्कुल सही बात। लेकिन ये है कि कायरो और कपिंग बीच बीच में करा देनी चाहिए, क्योंकि वो क्लीनिंग करता है ब्लड को, इलेक्ट्रिकल नर्व फ्लो को ओपन अप। तो ये जो कायरो का सेशन है, इसमें मतलब अगले नेक्स्ट सेशन कितनी देर बाद करवाना चाहिए एक नॉर्मल इंसान को? 6 मंथ। अच्छा, 6 महीने बाद, ठीक। तो ये यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये मेरी फिंगर इस बोन के नीचे है और ये यहाँ पे है, और ये डिफरेंस देख सकते हैं आप, ये वाला और ये वाला, मेरी फिंगर्स अंदर से एक ये डिफरेंस। लोअर स्पाइन की तरफ जाएंगे, L1 L2 L3 L4 L5, और आप दूसरी तरफ टर्न कर लो। डाउन ऐसे करने में कोई पेन तो नहीं, ठीक है। नहीं नहीं। ओह कंफर्टेबल, ठीक। ओह ऐसे करने में ठीक है। ठीक है। ओह जा अपना क्लोज रखना, बॉडी रिलैक्स, इनहेल एक्सहेल, ऐसे कर रहा हूँ, कोई पेन तो नहीं है, ठीक है। इनहेल एक्सहेल, फिर इनहेल फिर एक्सहेल, ठीक है। कंफर्टेबल है, कोई दिक्कत नहीं नहीं। ठीक है। ओह ओह। ठीक है, कंफर्टेबल। बैलेंस करते हैं, डाउन बॉडी रिलैक्स, ओह ठीक है। अच्छा कपिंग की है। ये देख सकते हैं, पहले हमारा जो लेग लेंथ था, ये देखो दोनों फिंगर्स हैं वो सेम आ रही है, है ना। इसके नीचे का एज पहले हमने चेक किया था इन दोनों का, इसका मतलब नेवल बैलेंस हो चुकी है इनकी। ओह। तो गाइज अभी मैं बताने वाला हूँ कि मुझे कैसा फील हुआ था जब मैं बोन एडजस्ट करवा रहा था, और उसके 4 दिन बाद का एक्सपीरियंस मैं आपको दोनों ही अभी बताऊँगा। तो पहले बात करते हैं कि जब मैं बोन एडजस्ट करवा रहा था, तो जब उन्होंने मेरी बॉडी एडजस्ट की, क्रैक निकालने की कोशिश की, तो जितनी बार उन्होंने एडजस्ट की, उतने में से मैं कहूँगा कि 20 या 25% क्रैक्स मुझे सुनाई दिए, बाकी तो ऐसे नॉर्मली लग रहा था। मैं सच बताऊं तो मेरा कायरोप्रैक्टर का ये जो एक्सपीरियंस था इतना अच्छा नहीं गया। जैसे कि मैंने वीडियोस में देखा, आपने भी देखा होगा कि एक ड्रामेटिक चेंज आता है जब भी कोई बोन एडजस्ट करवाता है। तो मेरे केस में मेरे को ज़्यादा मतलब मज़ा नहीं आया, पर हाँ सिर्फ 20 या 25% क्रैक्स निकले,
और बाकी आपने सुना ही होगा कि कितने क्रैक्स आपको सुनाई दे रहे हैं और कितने नहीं। अच्छा, अब इसको, ये सर हो गया आपका कायरो का सेक्शन। अच्छा, ठीक है। अब हम एक्यूपंक्चर की तरफ बात कर सकते सर मेन मेरा यही है, जैसे ऊपर कर रहा हूँ ना, हाँ। तो इधर कहीं पेन हो रही हैं। अच्छा, ये जो भी पेन है टुवर्ड थोड़ा राइट साइड है, टुवर्ड्स लेफ्ट साइड है तो सर पूरा लेफ्ट में तो कम है, पर राइट में ज़्यादा है, राइट में। ये तो भाई मैंने ये अकुपंक्चर भी ज़िंदगी में पहली बार करवाया है। और अगर मैं अकुपंक्चर के एक्सपीरियंस की बात करूं तो यार, जैसा मैंने वीडियोस में देखा है और बाकी लोगों को करते देखा है, तो वो जब अंदर पंक्चर करते हैं तो एक पाइप के अंदर नीडल डाल के वो उंगली से ऐसे प्रेस करते हैं, जिससे पता भी नहीं चलता है। मैंने ऐसा वीडियोस में देखा हुआ है और आपको भी पता होगा। पर यार यहाँ पे डायरेक्ट ऐसे हाथ से घुसा रहे थे, जिससे मुझे काफ़ी ज़्यादा पेन महसूस हो रही थी। मतलब इतनी भी पेन नहीं महसूस हो रही थी, पर कहीं ना कहीं हो रही थी जो मुझे तकलीफ़ दे रही थी। पर जब अंदर चला गया, प्रिक हो गया, तो फिर बाद में कुछ महसूस नहीं हो रहा था मुझे। इसको मैं अप्लाई करूँगा, आपने मुझे बताना ऊपर नेक में कैसा लगा। अंदर चला गया। हाँ, कोई बात नहीं। बस इतना सफिशिएंट है। ऑलमोस्ट जितनी भी नेक की वेसल्स हैं इसमें कंप्लीट हो जाती हैं। अच्छा। 3 में अगर ज़रूरत पड़ेगी तो हम कोई 1-2 ऐड ऑन कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मेरे हाथ में सुइयाँ घुसी हुई हैं। देखने में थोड़ा अजीब लग रहा होगा, पर बिल्कुल भी पेनफुल नहीं है। जब सुई घुसा रहे थे वो डॉक्टर, तो ही मुझे पेन फील हुई थी। बाद में मुझे कुछ फील नहीं हुआ। पर हाँ यार, ये थोड़ा मुझे मज़ा नहीं आया करवा के। मुझे लगा था कोई ड्रामेटिक चेंज होगा और इंस्टेंट रिलीफ मिलेगा, पर ऐसा कुछ देखने को मिला नहीं। तभी उम्मीद करता हूँ गाइस आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, और अब मिलूँगा नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।